बिल्लू, जो पहले से ही बीमार था, गलती से शिप के इंजन पर उल्टी कर देता है। दादाजी को इतना गुस्सा आता है कि वह बिना सोचे समझे बिल्लू को सीधे समंदर में फेंक देते हैं। पानी में एक डरावनी शैतानी मछली उसकी तरफ तेजी से बढ़ती है। बिल्लू समझ जाता है कि वह अकेले नहीं बच सकता। बिल्लू मदद के लिए आवाज लगाता है और लाल छोटी मछलियों की पूरी सेना आ जाती है। सब मिलकर उस शैतानी मछली को भागने पर मजबूर कर देते हैं। लेकिन बिल्लू के दिल में बदले की आग जल रही थी। तभी उसे एक विशाल व्हेल दिखती है। बिल्लू उसे मदद के लिए बुलाता है। व्हेल एक भयानक छलांग लगाकर दादाजी के शिप को पूरी तरह डुबो देती है। अब दादाजी का अहंकार चूर चूर हो चुका था।